तो हेलो भैया लोगन नमस्ते। जो है कि T2M के ब्लॉग में तुम लोगों का स्वागत है। एकदम जो है कि एकदम पूरा देसी स्टाइल में जो है कि ब्लॉग बनाए थे। फिर से तुम लोगों को बता दें हम कि बारिश जो है कल रात से बहुत तेज होते लगातार बारिश हुई। इतनी बारिश हुई को सीमा नहीं हुआ। बंधा कंडीशन कैसा ना तुम लोग हम ऊपर चल के दिखाई नहर बंधे दिखाए भैया। ये मछली कितनी मस्त मार हुआ देखा कितनी मछलियों में मरले हुआ। तुम लोग पहले चल के दिखावत है देखा जान भैया लोग कितनी मछली मरले हो जाए एकदम कूल देखा सीधरिया वहीं सुने में आई लोग खाए में बड़ा मजा देखी न हो। मजा थी खाए में रेत तक बात नहीं मजा थी खाए में देखा में मस्त माल घुला ले रही हूँ। घुले के बाद देखा मछली मारती हुई देखा जाल से होते मारती बड़की मछली। तो भैया लोगों जो ना कि अब चल रही बंधा के ऊपर और ऊपर जो तुम लोगों का नज़ारा दिखाई वो कि देख के तुम लोग पूरा जो ना कि ऊपर से लेकर नीचे पूरा हिल दी बाजार। आ जो ना कि ओकरे आगे जो लौका था जहाँ जो गेट लौका थोड़ा सा लौकत हुई वहाँ जो नज़ारा हुआ बताओ तो लोगों कमेंट में लोकेशन मंगवा जान कि भैया लोकेशन भेजता हम लोग घूमे के यहाँ। तो चला बिना समय के गवाए वीडियो ज़्यादा लंबा ना होगा हम सीधे चलिए बंधा के ऊपर। तो भैया लोगों जो ना कि अपने एकदम दिल थाम ला जान जो ना कि इतना ज़बरदस्त नज़ारा दिखा रहा है तो लोगों की इतना ज़बरदस्त इतना ताबड़तोड़ नज़ारा कैसा नज़ारा का मिली समुंदर में और का मिली कहीं और। तो 3, 2, 1 गो देखा जाना चाह रहा है। ये देखा हमारा बन्हा है आ जाओ ना कि पानी के लेवल कुछ देख सकता है कैसे पानी के लेवल है देखा जाना। जौन ये हुआ चीज़ तो लोगों को बता दें भैया लोगों कि ये ऐसा चीज़ हुआ कि जो हमारे नहर हुआ मतलब यही से कंट्रोल हुआ नहर वहाँ पर मतलब एक ठो वहाँ से देखा वो छोटका बंधा है वो बारे में दिखा देगा लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जी क्योंकि वहाँ देखा ऐसे एक ठो नहर आई है ऐसे ये ऐसे आज जो कि एमएल मिल गई है और यहाँ पर जो है कि ओकर मशीन बैठावल है। तो आज जो है भैया लोगों मशीन बैठावल है और वो मशीन के बारे में तुम लोग हम बतावल चाहत है कि वो मशीन का चीज़ हुआ देखा ओकर कंट्रोलर हुआ जैसे हर एक चीज़ के कुछ होला खोला बदे तो में जो है गोल से चक्री लग जाले वही से जो है कि लेफ्ट राइट कर देखा यहू के पानी जो है कि बहुत भर है में इतना पानी हुआ समझ कि अभी निकले बाद में 40 फुट गहरा हुआ जहाँ पानी है तो पानी के लेवल के बाद जो है कि 40 फुट गहरा हुआ। आप लोग बता दें कि जो पानी बंधा का आप लोग खुद देख सकते हो कितनी पानी हो रही बंधा है कितनी पानी ये बंधा जो है कि उसे एकदम वहर एकदम आगे चल जाता वो पानी और मेरी तो के वहर से जो कि यहाँ हेकरे वो लगे भी पानी हुआ हाई तो जो पहाड़ ऊपर चट्टान ऊपर भी पानी हुआ है जो बिल्डिंग लोग हेकरे वो लंगे भी पानी हुआ समझला कि वो पहाड़ से लेके जहाँ जहाँ तक तो लोगों को नज़र पहाड़ पर जाते हर जगह तो पूरा पानी से ही हमको बंधा भरल हुआ। भैया लोगों जो है कि थोड़ा सा हिंदी में बात कर रही थी क्या कि थोड़ा बहुत अगर हिंदी बोलत थोड़ी मतलब एक्सपीरियंस थोड़ा हो जी देखा आई हमारे गांव के एकदम मस्त देखो लड़के हैं सब जो है कि मछली मारने की फिराक में ये सब भी घूम रहे हैं। तो गाइस देखिए जो हमारा गांव है कितना मस्त लग रहा है देखो। और अभी हम लोग चल रहे हैं उस गेट के पास जहाँ से जो पानी का भरमार मतलब जहाँ से हमारा पानी निकलता है निकलकर बहुत दूर जाता है उसके बारे में बता देंगे। अभी चल रहे हैं हम लोग वहाँ पर और जो है कि यहाँ से मैं तो आपको कुछ दिखा नहीं सकता हूँ लेकिन 1-2 फोटो जरूर डाल दूंगा उसमें आप देख लेना कि जो पहाड़ हमारी है इस पहाड़ के पास से जगह जगह से देखो पानी झरने की तरह गिरता है और वही पानी जो है कि इसमें आता है और ये पानी इतना होता है। तो जो ना क्या आप लोगों की तो मस्त एक्सप्लोर कराओ थी अपने पन्हा का पूरा ऑल व्यू ठीक चला जाना बाजा। तो भैया लोगों जो ना कि एक बहुत खतरनाक खबर आई है देखा भैया जात हो जौन उनसे जो ना कि हम पूछते कि पानी कितना हुआ गेट कितना खुला है। तो आप ये तो बताइए चल को वहाँ पर गेट कितना खुला लेकिन तुम लोग की एक चीज़ बता रही भैया लोगों कि अगर हमन के बंधा में जब 63 फीट पानी जैसे लेवल बना हुआ 350 320 351 52 53 55 56 तो एकदम 63 से ऊपर पानी होगा। बताओ सुनो कि 63 से ऊपर पानी होगा जब 63 से ऊपर पानी हो जाला भैया लोगों तो जो है कि पूरे गाँव के जो करेजा एकदम पत्ता पहुँचा लगी टूट न जाए लेकिन मैंने बन्हा ठहरा इतना तगड़ा भैया टूटी तो ही सोचा कि इतना बन्हा हमारे तगड़ा टूटा जाए कब हो लगती है। तो लोग फाइंडिंग वहाँ पर जो है कि बहुत तादाद देखा भीड़ जमल वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ हुआ। तो फाइंडिंग जो है कि वहाँ पर मैं चल जान और वहाँ पर चल के आप लोगों के हम दिखाई नज़ारा कैसा हमारे बंधा का कितना खतरनाक हमारा बंधा चला था। तो भैया लोगों जो है कि बंधवा पनिया देख के ना एक्साइटमेंट बढ़ल जाती है कब पहुँच गई बंधवा पजरमा बस पहुँचने वाला है। तो हमको दिखावा थी कितना दूर रहा बस ज़्यादा ना 5 मिनट आउट बस 5 मिनट के अंदर तुम लोग देखा थी कि हम बंधा हमारे कितनी खतरनाक है। तुम लोग थोड़ा सा नज़ारा दिखाई देखा हो नज़ारा लौकत हुई का नज़ारा होकर हुआ। तो भैया लोगों जो है कि बहुत खतरनाक नज़ारा हमारे बंधा का हो चुका है हम जो एकदम पहले आ चुका है जान
2 से 3 मिनट और लगी पहुँचा में, लेकिन उससे पहले तुम लोग एक शॉर्ट दिखा उसकी ओके देखा जान और बाद हमारे डायरेक्ट वहाँ पर मिलल जी। तो भैया लोगों जो ना कि सूत्रों के हिसाब से मुझे पता चला है कि जो पानी है वो घटने का नाम नहीं ले रहा है और जो है कि पानी लगातार बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। जो कि पानी का प्रेशर आप देख सकते हो कितना ज़्यादा है। मेरे पास इसकी जो है कि पुरानी फ़ोटो है, मैं आपको इसमें पुराने फ़ोटो में और पुराने वीडियो में आपको दिखा दूंगा कि ये कितना खाली है और वहाँ से वहाँ तक एक पुल है, लेकिन ये सब देखो एकदम लेवल हो चुका है। मतलब कि इतना पानी खुला, 10 गेट खुले हुए, टोटल 10 गेट, लेकिन फिर भी जो है कि ये पानी घटने का नाम नहीं ले रहा है। तो चलते हैं और देख सकते हो ये प्यारी प्यारी गाय और भैंस जो है कि अपना आनंद बांध के ऊपर ले रही हैं। तो फाइनली भैया लोगों जो है कि हम गेट के पहले एकदम पहुंच चुका ही, बस एक थोड़ा बहुत दूर रह चुका ही और आप देखा जाए कि का नज़ारा इधर देखा जाए, देखा ही बांध। तो आप धीरे धीरे पास चलते जान और ये बात देखा जाए कि यहाँ का जो नज़ारा है वो नज़ारा कैसन है और कितना हसीन है, कितना सुंदर। अगर कोशिश हुई तो हम ऊपर भी जा ली, ऊपर से भी तो लोगों को दिखाओ जो ऊपर से नज़ारा और कैसा हुआ। तो फाइनली पास पहुँची जान और बाद तो लोग हम देखा हुआ। तो दोस्तों जो है कि अभी फाइनली हम लोग अपने डैम के पास पहुंच चुके हैं और मैं जो है कि आपको यहाँ से नज़ारा कुछ दिखाऊंगा कि यहाँ से जो नज़ारा है वो कितना बेस्ट और कितना अच्छा है। और ये हैं हमारे गांव के जो है कि देखो मुखिया, ये देखो। तो बताओ बांध का हाल कैसा है, बता दो। ठीक है, मतलब कि डर नहीं लग रहा है? नहीं, डर नहीं लग रहा है। तो हमारे गाँव के जो दिलेर लोग हैं इतने खतरनाक है कि उन लोगों को जो है कि हमारे डैम से डर नहीं लग रहा है। वो बोल रहे हैं कि हम जल्द चलता है पानी चलने दो। तो अभी हम आपको जो है कि यहाँ से दिखाएंगे, जो है कि हम लोग आपको यहाँ से दिखाएंगे कि यहाँ से जिसका नज़ारा वो कितना खतरनाक है। तो आप लोग दिल थाम कर एकदम बैठे रहिए, जो नज़ारा है आपको हम दिखाते हैं। अभी आप चलो पास, देखो जो है कि मेरी वॉइस नहीं आ पाएगी क्योंकि पानी का जो है कि स्पीड बहुत ज़्यादा है। तो फाइनली यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ कि आप देख लो गाइस, देखो। तो मेरे दोस्तों जो है कि पूरे 10 गेट खुले हुए हैं। देखो ये बंद है लेकिन ये पानी उबलता हुआ पानी कुछ बता रहा है। देख लो ये हमारा गेट है जो कि पानी इसका लेवल देखो, ये देखो लोग। तो फाइनली दोस्तों जो है कि मेरी वाइफ आपके पास जा रही है कि नहीं जा रही है, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैं वहाँ से भी जाकर वीडियो आपको बना कर दिखाऊंगा कि वहाँ से इसका नज़ारा जो है कैसा लग रहा है। देखो कुछ लोग उस पर फंसे हुए हैं, आप देख सकते हो वहाँ से, देखो वीडियो हो रहा है कि नहीं। देखो कुछ लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं जो कि वहाँ से इधर आने का सारा रास्ता ब्लॉक हो चुका है और जो कि इसके ऊपर से ही बस आने का रास्ता है। तो देखो कुछ लोग वहाँ पर हैं, कोशिश करेंगे कि इसके ऊपर हम लोग चढ़कर थोड़ा वीडियो शूट कर लें, लेकिन देखते हैं परमिशन मिलता है कि नहीं इसके ऊपर जाने का। तो फाइनली जो है कि यहाँ से भी आपको मैं नज़ारा दिखा सकता हूँ कैसा दिख रहा है यहाँ से नज़ारा जो हमारा है गाँव का। तो भाई जो है कि हम लोग जस्ट बांध के पीछे वाले साइड पर आ चुके हैं, मतलब जहाँ से मेन पानी दिखता है कि कितना पानी यहाँ पर है। और मैं यहाँ से कुछ आप लोग एक चीज़ दिखाता हूँ गाइस, आप देख लो कि जो पानी हमारा है गाइस, जो है पानी है देख सकते हो आप 360 वहाँ पर रुका है। देखो वहाँ पर जो है कि 360 फीट पानी है। देखो अभी साफ क्लियर देखो दिख गया वहाँ पर जो है कि 360 फीट में पानी हमारा रुका हुआ है, आप खुद देख सकते हो इसको। और पानी का मैं आपको कलर दिखा रहा हूँ, देखो वो पानी का देखो कितना अच्छा दिख रहा है ना, लेकिन ये देखो पूरा मतलब एकदम मैला, मतलब गंदा पानी दिख रहा है, एकदम गंदा पानी। और जो यहाँ से नज़ारा है कुछ ऐसा दिख रहा है, देख सकते हो कितना खतरनाक है नज़ारा। अभी हम जो चलते हैं नीचे और नीचे चलने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि नीचे जो इधर का नज़ारा है वो कितना शानदार और कितना खतरनाक दिखेगा। तो गाइस ये देखो अगर इसमें कोई गिरा तो मैं गारंटी दे सकता हूँ कि वो मर जाएगा। देख लो आप ये गाइस देखो। और गाइस जो है कि मैं आपको बता दूं कि जो बारिश है लगातार बारिश बढ़ती जा रही है। मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ कि हमारा जो डैम है कितना बड़ा दिखता है और कितना मतलब कि कितना ज़्यादा इसमें पानी है और कितने लोग यहाँ पर आए हुए हैं। लोगों को भी मैं देखूंगा, अगर लोग बोलेंगे तो कैमरा के सामने उतना ज़्यादा लोग कोई बोलता नहीं है। और देखते हैं आपको मैं पानी दिखाता हूँ कि हमारे डैम का जो पानी है वो कितना है। आप देख सकते हैं कि जो ये पानी हमारा है, पहले मैं आपको दिखाता हूँ, देखो पानी देखो साफ़ है, लेकिन देखो यहाँ से देखो मैला पानी स्टार्ट हुआ है। देखो इसके देखो उस पर देखो पानी एकदम क्लीन है, लेकिन ये देखो पानी मैला है, देख सकते हो। और गाइस यहाँ से देखो मेरा डैम कितना बड़ा है, देखो। तो फाइनली दोस्तों जो है कि हमको ऊपर जाने का परमिशन मिल चुका है और जो है कि अभी हम लोग यहाँ से ऊपर जाएंगे। ये देखो बंदर क्या रखे, डंडा लेके आओ यार। गाइस ये लोग परेशान करेंगे, नहीं जाने दो। तो फाइनली जो है कि अभी हम लोग यहाँ से ऊपर चलते हैं
और जो कि ऊपर का नज़ारा आपको हम दिखाएंगे कि ऊपर से जो गेट का नज़ारा है वो कैसा दिखता है और कितना शानदार दिखता है। आप यहाँ से देख सकते जो बैकग्राउंड हमारा है तो कितना बेस्ट दिख रहा है और कितना हैवी दिख रहा है। तो अभी दिल था हम लोग जो है कि अभी हम लोग फाइनली ऊपर आ चुके हैं। जो कि ऊपर आने के बाद भाई थोड़ा थोड़ा डर लग रहा है, लेकिन ऊपर का जो नज़ारा है आपको दिखाने के लिए दोस्तों जो है कि मैं ऊपर आ चुका हूँ और डर लग रहा है थोड़ा, लेकिन मैं आपको यहाँ से दिखाऊंगा जो नज़ारा है। आप खुद देखना, दिल हिल जाएगा तुम्हारा दोस्तों, दिल हिल जाएगा। तो दोस्तों ये देखो नज़ारा यहाँ का गाइस, ये देखो गाइस जो है कि 10 गेट, 8 टोटल 8 गेट खुले हुए हैं, जबकि ये वाला गेट एक बचा है और एक लास्ट का गेट दोस्तों जो है कि बचा है। वो बहुत ज़्यादा जब इमरजेंसी होती है तभी खुलता है। अगर ऐसे खुलेगा तो जो बगल बगल का दिख रहा है ना उन सबको तोड़ देगा, उधर भी तोड़ देगा। वो पुल है, देखते हैं कि अभी इस वाले पानी से वो पुल बचा है कि नहीं बचा है। तो फाइनली जो है कि मैं आपको यहाँ से इस डैम को एक्सप्लोर कराता हूँ और इस डैम का जो नज़ारा है वो कैसा है मैं आपको एक एक स्टेप दिखाता हूँ। तो फाइनली गाइस जो है कि मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ। आप समंदर में देखे होंगे कि पानी 2 in 1 कलर, मतलब 2 कलर का पानी, लेकिन मैं आपको अपने गांव में दिखाऊंगा कि 2 कलर का पानी कैसा होता है। तो आप दिल थाम लो और मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ कि पानी 2 कलर का कैसा है। ये देखो गाइस, ये देखो जो है कि हमारा बांध है, लेकिन यहाँ पर पानी जाकर देखिए, देखो गाइस जो है कि गाइस हाथ कांप रहा है कि फ़ोन छूट ना जाए। और गाइस जो है कि मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ कि हमारा बांध फाइनली कितना बड़ा है। यहाँ से हमारा बांध टोटल दिखेगा, एक एक चीज़ दिखेगी कि बांध हमारा कितना बड़ा है और कैसा है। तो फाइनली मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों जो है कि आप ये देखो गाइस, ये देखो यहाँ दिखाता हूँ आपको बांध, देखो गाइस। तो दोस्तों जो कि ये रहा हमारा बांध और हम आपको दिखाएंगे कि इसमें जो गेट है वो कैसे खुलता है, किस पोजीशन से खुलता है और किस तरह खुलता है और एक को खोलने के लिए कितने लोग लगते हैं। तो गाइस जो है कि टोटल 10 गेट हैं और जो ये चक्री दिख रही है देखो, एक चक्री से एक गेट खुलता है और इस चक्री से 2 गेट, मतलब एक को खोलने के लिए कम से कम दोस्तों जो है कि 3 लोग इस पार और 3 लोग उस पार रहते हैं, तभी एक गेट खुलता है। मतलब कि 10 गेट को खोलने के लिए दोस्तों 30 लोग चाहिए, कम्प्लीटली 30 लोग, 30 नहीं तो 25 भी रहेंगे तो चलेगा। और जो है कि ये जो डब्बा बना है, इस डब्बे के अंदर जो है दोस्तों कि बड़े बड़े व्हील लगे हैं जो कि इस गेट को ऊपर उठाते हैं। मैं यहाँ जो है इसका नज़ारा दिखाता हूँ कि आप फाइनली आप यहाँ से जो नज़ारा इसका है आप देख सकते हो कितना खतरनाक दिख रहा है। देखो तो फाइनली दोस्तों जो है कि अपने बात को आपको एक्सप्लोर करा चुका हूँ, लेकिन एक चीज़ और बाकी है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा। वो इतना शानदार चीज़ है, मैं आपको बताता हूँ कौन सा चीज़ है। आप गाइस वो देखो, मैं उस पहाड़ के ऊपर आपको चलकर दिखा रहा हूँ कि उस पहाड़ के ऊपर जो नज़ारा है। और एक गाइस जो दिखने में, जब दूर से दिखने में इतना अच्छा दिख रहा है तो पास से दिखने में कितना खतरनाक होगा मेरे दोस्तों। जो है कि दिखाऊंगा, अभी हम लोग उसके ऊपर भी जाएंगे, लेकिन उसके ऊपर जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि वो जो दिख रहा है छोटा सा ना, वो एक जैसे आइलैंड होता है छोटा मोटा ना, वही है। उससे ही जो है कि अंदाज़ा थोड़ा लगता है कि अभी अगले वाले साल में जो है कि उसमें एक पेड़ जो दिख रहा है वही पेड़ दिख रहा था। इतना पानी ज़्यादा बढ़ गया था, लेकिन फिर भी हमारा डैम जो है कंट्रोल कर लिया। उसके बाद भी इस पर भी हमारा डैम जो है कंट्रोल कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन हमारा बांध देख सकते हो कितना बड़ा है और हमारा गाँव देख सकते हो कितना बड़ा है। गाइस जो है कि हमारा गाँव इधर है, उस पहाड़ की तरफ हमारा गाँव है, लेकिन हमारा बांध जो है कि उस पहाड़ की बगल बगल हमारा जो है डैम कितना बड़ा आपको दिख रहा है, देख सकते हो गाइस। आप देख सकते हो कितना बड़ा हमारा डैम है, देख सकते हो। गाइस जो है कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए हम लोग चलेंगे नीचे से जो है कि आपको उसको दिखाएंगे। पहले हम जो है कि इस साइड जाकर आपको उसको दिखा लेंगे, उसके बाद फिर हमको आपको उसके ऊपर चल के दिखाएंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि जो पानी का जो दोस्तों प्रेशर है, अब ये प्रेशर पता नहीं कितने PSI की स्पीड से पानी दोस्तों जो है कि जा रहा है, मुझे भी नहीं पता है। लेकिन देख लो गाइस जो है कि डर लग रहा है, देखो तो गाइस जो है कि फाइनली हम लोग गेट के उस साइड आ चुके हैं, जिस साइड गेट का जो है कि लास्ट पोजीशन है। मतलब कि यहाँ से गेट हमारा जो है कि एंड हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। और जो है कि हम अभी आपको जो है कि इस पहाड़ के ऊपर लेकर चलेंगे सबसे लास्ट वाली पोजीशन पर। और दोस्तों जो है कि आपको एक चीज़ बता दूँ कि अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि अभी मैं जस्ट नया हूँ। और जो है कि यहाँ से जो नज़ारा है काफ़ी देखो कुछ ऐसा दिख रहा है नज़ारा हमारे पास का, देखो। और दोस्तों जो है कि अभी हम बताने वाले हैं कि अभी हम लोग उतना दूर बैक नहीं जाएंगे और जो है कि देखेंगे कि हम लोग इधर से उतर जाएँ नीचे। तो देखते हैं कि यहाँ से हम लोग उतर पाते हैं कि नहीं उतर पाते हैं। देखो जो पोजीशन है कुछ ऐसा है, देखते हैं कि अगर उतर जाएंगे तो ठीक है, नहीं उतर पाएंगे तो कोई बात ही नहीं है।
इस जगह जो है कि मैं वहाँ से यहाँ पर आ चुका हूँ। मैं जो कि यहाँ पर आ चुका हूँ, लेकिन वो देखो डर रहा है, देखो देखो डर रहा है, देखो। अबे आ जा यार, आ जा। तब पीछे जो है, जो पीछे से आओ, जो रुको गाइस, जो है कि मैं उसके पास जा रहा हूँ। तो भैया लोगों जो है कि हम जस्ट वो लंगे से देखा था, जो है कि ये लंगे आ गई जान, और ये लंगे जो है कि वो लंगे से ज़्यादा तादाद में भीड़ लगल है। देखो कि यहाँ पर कितना लोग हुए, देखा जाए यहाँ पर कितना लोग हुए, मतलब बहुत सारे लोग हुए वहाँ पर, बहुत सारे लोग देखा वहाँ पर बंदर बैठल है, जो है गेट हमारा देख सो कितना बड़ा हुआ। तो मेरे दोस्तों जो है कि अभी फाइनली हम लोग ऊपर जाने वाले हैं, वहाँ से भी आपको एक्सप्लोर कराएंगे कि वहाँ से जो हमारा डैम, हमारा गाँव, हमारा बांध कितना बड़ा दिखता है। और फाइनली जो है कि अभी ऊपर चलते हैं, और जो है कि नज़ारा बहुत ही शानदार है, बहुत ही खूबसूरत। अगर बांध हमारा टूटेगा तो वो बीच में टूटेगा, तो उधर के बीच में टूटेगा, तो भगवान ऐसा जो है कि रोजी ना करके हमारा डैम टूट जाए। तो अभी जो है कि अभी यहाँ नीचे हम लोग जाएंगे कुछ काम करने के लिए, तो चलते हैं नीचे और वहाँ से भी हम कुछ दिखाते हैं। तो गाइस जो है कि अभी हम लोग बांध के जो है कि सबसे लास्ट वाली पोजीशन पर आ चुके हैं, और यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ से डैम कैसा दिखता है। और ये पानी देखो दिख रहा है हमारा, और जो है कि देखो ये देखो, मतलब उस पार से इस पार ज़्यादा लोग हैं, क्योंकि उस पार भी थे लोग, तो कुछ लोग चले गए, मतलब डैम को जो है कि गांव के लोग आकर खोले हैं। तो जो है कि अभी यहाँ से हम लोग चलेंगे उस छोर के ऊपर। तो यहाँ से हमारी जर्नी स्टार्ट होती है अब ऐसे। तो देखा था भैया लोगों ने जो कि यहाँ से अब चलती ऊपर हम, और ऊपर का नज़ारा तो लोगों को दिखाई कि ऊपर का नज़ारा कैसे हुई। जो कि वीडियो बड़ा लंबा हो जी, लेकिन थोड़ा ओके देख लिया जाए, क्योंकि पहला वीडियो लाइव का और जो है कि फर्स्ट ब्लॉग हुआ हमारा। तो गाइस जो है कि हम लोग पहाड़ पर कुछ एक 100 मीटर ऊपर आ चुके हैं, और यहाँ से मैं आपको थोड़ा चीज़ दिखाता हूँ, आप देखो नज़ारा। और जो है कि हम लोग को बहुत ऊपर जाना है, तो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए, इसलिए अब डायरेक्ट ऊपर जाते हैं, उसके बाद ऊपर से ही आपको जो भी कुछ हुआ उसको दिखाएंगे। तो गाइस जो है कि ज़्यादा घुमा फिर कर नहीं बोलूँगा, हम लोग बहुत ही खूंखार रास्ते पर जा रहे हैं, जो कि एक जंगल ही टाइप है। आप देख सकते हो कि आ जा रितेश, आजा आजा। हम लोग जो है कि यहाँ से पहाड़ के ऊपर जाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, ताकि पहाड़ के ऊपर पहुँच जाएँ। आप देख सकते हो हम लोग कैसे कैसे रास्ते पर से जा रहे हैं, देखो ये देखो रास्ता। हाँ अरे गाइस जो है कि ये जो नज़ारा है काफ़ी कूल है, और देख सकते हो मेरा दोस्त बहुत ही झमेला पुल है, और जो है कि इसके अंदर से निकलना इम्पॉसिबल था, लेकिन हम लोग उसको इम्पॉसिबल को पॉसिबल करके दिखा दिए। आहा आहा जो है कि पूरा झाला लग गया शरीर पर, लेकिन ये देखो गाइस, ये देखो पूरा घिर गए हम लोग, टोटल घिर गए। वो देखो पानी का फुहारा। तो गाइस हालत देख सकते हैं, हमारी हालत कैसी हो चुकी है। देखिए आपको अभी दिखाएंगे कि हम कितना नीचे से कितना ऊपर आए हैं, तो आप भी दंग रह जाओगे। बस आप लोगों के लिए दोस्तों जो है कि वीडियो थोड़ा लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत मेरे दोस्तों, क्योंकि आपको मैं अपने गाँव की ऐसी ही वीडियो दिखाने वाला हूँ। और तो लोगों को देखा, हम बता दें कि यहाँ से जो लोगों का बंधा है, एक बार फिर लुक देखा जाए हमारे बंधा कैसन लगा हुआ, तो ये देखा जाए बंधा का पानी जाता है हर साइड में। अब बंधा हमारे देखा कैसे लगा दिखाई, तो लोगों को जहाँ तक नज़र जाते हमारा पूरा बंधा देखला ऐसा जो हमारे बंधा है। अगर तुम लोग यहाँ आवे के हो तो एकदम सिंपल बताई कि मैप में बस T2 विश्वकर्मा डाल दिया जान, तो लोग के हमारे दुआरी पर लेके चल आई, हमारे दुआरी पर ना होगे तो बंधा मिल जाए, बस बंधा पकड़ लिया जाए सीधे वहाँ से 2.5 किलोमीटर दूर, तो के लिए आके गेट पे छोड़ दी एकदम। बस गूगल मैप पे बस डाल दिया T2 विश्वकर्मा। हमारे कितना ऊपर जाए तो लोग देखता हुआ जान कितना ऊपर होना जान, देख रहा यहाँ नज़ारा जो कि देखा भी नहीं इतना बाकी रखल ऊपर चढ़ा के, लेकिन अब ओहर ना जान जी, यहाँ से भी नज़ारा जो कि बहुत मस्त दिखा था। अब देखा जान यहाँ के सुकून का सुंदरता है। तो फाइनली हमारे भैया लोग जो है कि तुम वीडियो यहाँ से दिखा दी कि यहाँ से ऊपर आओ में कितना समय लगा, लगभग 1 किलोमीटर का रास्ता रहा, जो कि हम तय के लिए बहुत खूंखार जंगल से तुम लोगों के दिखाबे के लिए कैसन जंगल रहा। अभी तुम लोगों के दिखाओगे वो पेड़ के पास एक पूरा व्यू जो पानी गिरा था, तो दिल थाम के बैठा रही है। बस थोड़ा वीडियो और हुआ तो थोड़ा देखना, वीडियो की स्किप मत करिए जाए, तो से सब्सक्राइब कर दिया जाए। मरदबा घर ही के लड़का हम यूपी का है, यूपी जिला चंदौली, नाम T2 हुआ, T2 किसका लोहार जात का है मरदबा, जवन है कि T2 के ब्लॉग से नाम से हमारा चैनल हुआ, जो कि यूट्यूब पर सर्च करके देख लिया जाए। वीडियो थोड़ा अरे चल जाए आगे।
तो भैया लोगन जो है कि हम लोग ऊपर से जो है कि ऊपर से एकदम आगल ही जान आओ जो कि हालत पंचर होगा, चढ़े में तो हालत पंचर भरल, आओ में हालत पंचर होगा, थोड़ा सा और अगल देखा यहाँ से मस्त जो कि पानी गेट लुका था, बस थोड़ा टाइम में तो के मस्त नज़ारा दिखाओ थी। फाइनली हमारे बंधा के नीचे आ चुकल हियान, देख लगे हमारे कहाँ गलिया कहाँ आ चुकल हिया, जो है कि मस्त नीचे आ गया। और यहाँ से का नज़ारा कुछ दिखावा थी जो है कि बहुत हसीन लगी, गेटो बहुत खतरनाक चला था। तो यहाँ थोड़ा दिल थाम के देख लिया कैसा लगा था यहाँ गेट, देखा जान भाई देखा जान। तब फाइनली चलते हैं हम लोग के लास्ट व्यू दिखाओ देखते जो है कि हमारे ऊपर दोस्तों तो जो है कि जाते हैं ऊपर, यही तरह जाते हैं ऊपर देखा जाए, टूटा ही सीढ़ी है हुआ, रिस्क भरा जोखिम बहुत ज़्यादा बड़ा है, ये ऊपर हम पहुँच जाएगी। अभी यहाँ से जस्ट नीचे तो लोग दिखाओ हम पहुँच जाएगी खड़े। मजा आ रहा है ना दोस्तों, ये देख लो की अंदर। भैया लोगों को बता दी कि इतना ऊपर इतना हाइट पर रहने पर डर का चीज बोले तो ध्यान से सुना जाता होगा। तो गाइस जो है कि देखो पानी थोड़ा घटा हुआ है, 4 से 5 इंच जो है कि पानी घटा हुआ है, आप देख सकते हो। पहले 60 था और देखो ये लकीर दिख रही है, देखो देख सकते हो। हमारे गांव में जो है कि CR7 और क्रिस्टियानो रोनाल्डो आए हुए हैं और उनको जो है कि मैं पास से दिखाता हूँ अभी। हर जवान हाँ तो देखा ये CR7 क्रिस्टियानो रोनाल्डो बैठल हुए देख ला। तो भाई जो है कि फाइनली हम लोग जा रहे हैं नीचे के लिए, और जो है कि यहाँ जो नज़ारा है मैं कैमरे की तरफ नहीं देख रहा हूँ क्योंकि जो है कि नीचे गिर जाऊँगा। आप देख सकते हो यहाँ का जो नज़ारा है वो फाइनली कैसा दिख रहा है, और जो कि यहाँ से गेट जो है वो दिखाता हूँ आपको मैं। और गाइस जो है कि मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ कि ये क्या है, मैं इसको आपको बताना भूल गया, उस पर भी था मैं नहीं बता पाया, इस पर बताता हूँ कि जब वहाँ पर जब दोस्तों एक छोटा पहले पुल था, अब तो बड़ा हो गया है। जब पुल नहीं था, जब ऐसे चलता था तो लोगों को उस पार जाने में जो परेशानी हो रही थी, तो जो है कि इसमें एक ट्रॉली थी, इसमें लोग बैठते थे और जो है कि इसमें पहले लाइट था, इसमें बैठते थे और जाकर दोस्तों जो है कि उस पार निकलते थे उस छोर पर। तो अभी ये सब बंद हो गया है। तो फाइनली आगे चलते हैं, आप देखते हैं आगे का नज़ारा कैसा दिख रहा है। और आप देख सकते हो जो मेरे बैक साइड में जो है वो कितना शानदार कितना मस्त है। तो फाइनली दोस्तों हम लोग नीचे आ चुके हैं और जो यहाँ का नज़ारा है कितना अच्छा है मैं आपको उसको दिखाता हूँ फाइनली। तो थोड़ा और दूर चल जाऊँ, उसके बाद मैं आपको जो है कि यहाँ का नज़ारा दिखाता हूँ, यहाँ का जो नज़ारा है वो कैसा है। तो फाइनली दोस्तों जो है कि यहाँ से आपको हम एक शॉट और दिखाएंगे जो कि बहुत ही खतरनाक है। आप मेरे पीछे देख सकते हो कितना खतरनाक है। मैं आपको यहाँ से अच्छे तरीके से दिखाता हूँ कैसा नज़ारा दिख रहा है। तो आप देख लो यहाँ पर जो लोग हैं बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। तो अभी फाइनली आप यहाँ से नज़ारा देख पाइए। जो लहर है दिखाई, लहर हाई देखा, लहर दिखाई का लहर समुद्र में मिली जो तो लोग सब कुछ दिखा दे लेके। और गाइस जो है कि आपको सब कुछ तो दिखा चुका हूँ, बट एक चीज़ और रह गया, मैं आपको दिखा दूँ। देखो यहाँ पर एक पुल है जो कि वो ढपा हुआ है, मैं आपको पास से दिखाता हूँ। जो ये पुल है गाइस जो है कि मतलब कि ये बहुत ही बड़ा पुल है, इस पर से लोग आते जाते हैं। लेकिन अब यहाँ से देख सकते इसका नज़ारा, ये सब डूबा हुआ है यहाँ से, मतलब ये वहाँ से ऐसे सेम आते हुए हैं, लेकिन अभी डूबा हुआ है। जब ये बंद होगा तो आपको मैं दिखाऊंगा यहाँ जो है कि इसका नज़ारा और कितना शानदार दिख रहा है, आप देख सकते हैं इसमें। तो गाइस जो है कि हम आपको जितना भी कुछ दिखाना था और भैया लोगों तो जो है कि दिखा दिले ही सब कुछ। और जो है कि बता दी एक चीज़ की वीडियो बड़ा दिल से बनी ली है,
बड़ा मेहनत की वीडियो बनाने में। तो ऐसा ना वीडियो हर बार आई अपने गांव, हमारा गांव जनता हुआ पहाड़ी इलाका है, एकदम सब कुछ पहाड़, सब कुछ नेचुरल एकदम हुआ। तो लोगों से एक चीज़ कहो कि अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए जान, और चैनल पर नंबर चैनल को सब्सक्राइब करिए जान। अब यहाँ से चलते हैं जस्ट हमन घरे, कहाँ की भूख लगी बड़ा तेज की, आधे तक पेट एकदम खाली है। तो फाइनली यहाँ चलते हैं घरे। मिला जी अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।